दोस्तों ये है मास्क मेलन, खरबूजा बोलते हैं इसे। इसका हम छोटे छोटे काट लिया है मास्क मेलन खरबूजा। अब हम मिक्सी के जार के अंदर डाल देंगे। तो कुछ तरबूज भी डाल दिया है, कलर अच्छा आएगा पिंक। तो हम इसमें तो मीठा है, हम थोड़ा सा चीनी डालेंगे इसमें। ठंडा पानी है, इसका थोड़ा फिर इसका ठंडा चिल पानी डाल दें। रेडी हो गया है। चिया सीड हमने भिगो के रखा था, डाल दें। बहुत बढ़िया ड्रिंक बन के रेडी हो गया है, बहुत ही ठंडा है। तो दोस्तों रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फॉलो कीजिए।